जय जय श्री राम। जब तलक है जिंदगी फुर्सत नहीं है काम से, कुछ समय सा निकालो प्रेम कर लो राम से। रघुपति विमुख जतन कर कोरी, कवन सकई भव बंधन छोरी। लक्ष्मण तुरत बुलाए पुरजन विप्र समाज, राज दिन सुग्रीव कहाँ अंगद कहाँ जुअराज। श्री लक्ष्मण जी ने तुरंत ही सब नगरवासियों और ब्राह्मणों के समाज को बुला लिया और उनके सामने सुग्रीव को राज और अंगद को जुराज पद दिया। उमा राम समहित जगनाहि, गुरु पितु मातु बंधु प्रभु नाहि। सुर नर मुनि सब कय रीति, अस्वार्थ लागी करहि सब प्रीति। हे पार्वती, जगत में श्री राम जी के समान हित करने वाला गुरु, पिता, माता, बंधु और स्वामी कोई नहीं है, कोई नहीं है। देवता, मनुष्य और मुनि सबकी यह रीति है कि स्वार्थ के लिए ही सब प्रीति करते हैं। बाली त्रास व्याकुल दिन राति, अतन बहु ब्रन चिंता जर छाती। सोई सुग्रीव किन्न कपिराऊ, अति कृपाल रघुबीर सुभाऊ। जो सुग्रीव दिन रात बाली के भय से व्याकुल रहता था, जिसके शरीर में बहुत से घाव हो गए थे और जिसकी छाती चिंता के मारे जला करती थी, उसी सुग्रीव को उन्होंने बानरों का राजा बना दिया। श्री रामचंद्र जी के समान अत्यंत ही श्री रामचंद्र जी का स्वभाव अत्यंत ही कृपालु है। जानत हूँ अस स्वामी, जानत ही अस प्रभु परिहरहि, काहे न विपत्ति जाल नर परहि। पुनि सुग्रीव लीन बुलाई, बहु प्रकार नृप नीति सिखाई। जो लोग जानते हुए भी ऐसे प्रभु को त्याग देते हैं, वे क्यों न विपत्ति के जाल में फंसे। फिर श्री राम जी ने सुग्रीव को बुला लिया और बहुत प्रकार से उसे राजनीति की शिक्षा दी। पुनि सुग्रीव लीन बुलाई, बहु प्रकार राजनीति सिखाई। कह प्रभु सुनो सुग्रीव हरीसा, अपूर्ण जाऊं 10 चारि बरीसा। गत ग्रीष्म बरसा ऋतु आई, रहूं निकट शैल पर छाई। फिर प्रभु ने कहा, हे वानरपति सुग्रीव सुनो, मैं 14 वर्ष तक गांव बस्ती में नहीं जाऊंगा। ग्रीष्म ऋतु बीतकर वर्षा ऋतु आ गई, अतः मैं यहाँ पास ही पर्वत पर टीक रहूंगा। अंगद सहित करऊं तुम राजु, असंतत हृदय धरऊं मम काजू। जब सुग्रीव भवन फिर आए,
राम प्रबर सन गिरि पर छाए। तुम अंगद सहित राज करो और मेरे काम का हृदय में सदा ध्यान रखना। तदंतर जब सुग्रीव जी घर लौट आए तब श्री राम जी प्रवर्षण पर्वत पर जा टिके। प्रथम ही देवन गिरि गुहा राखेउ रुचिर बनाई। राम कृपा निधि कछु दिन बास करी करी हिंगे आई। देवताओं ने पहले ही उस पर्वत की एक गुफा को सुंदर बना अर्थात सजा रखा था। उन्होंने सोचा था, उन्होंने सोच रखा था कि कृपा के खान श्री राम जी कुछ दिन यहाँ आकर निवास करेंगे। सुंदर वन कुसुमित अति शोभा कुंजत मधुप निकर मधुलोभा। कंदमूल फल पत्र सुहाए भय बहुत जब ते प्रभु आए। सुंदर वन फला फूला हुआ अत्यंत सुशोभित, मधु के लोभ से भौरों के समूह गुंजार कर रहे हैं। जब से प्रभु आए तब से वन में सुंदर कंदमूल फल और पत्तों का बहुतायत हो गई। देखी मनोहर शैल अनूपा रहे अनुज सहित सुरभूपा। मधुकर खग मृग तनुधरि देवा करहि सिद्ध मुनि प्रभु के सेवा। मनोहर और अनुपम पर्वत को देखकर देवताओं के सम्राट श्री राम जी छोटे भाई सहित वहां रह गए। देवता सिद्ध और मुनि भौरों पक्षियों पशुओं के शरीर धारण करके प्रभु की सेवा करने लगे। मंगल रूप भयउ बन जबते किन्न निवास रमापति जबते। फटक सिलायती शुभ्र सुहाई सुखयासीन तहाँ दो भाई। जब से रमापति श्री राम जी वहां निवास किया तब से वन मंगल स्वरूप हो गया। सुंदर स्फटिक की एक अत्यंत उज्जवल शिला है, उस पर दोनों भाई सुख पूर्वक विराजमान है। कहत अनुज सन कथायने का भगति विरति नृप नीति विवेका। वर्षा काल मेघ नभ छाए गरजत लागत परम सुहाए। श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण जी से भक्ति वैराग राजनीति और ज्ञान की अनेकों कथाएं कहते हैं। वर्षा काल में आकाश में छाए हुए बादल गरजते हुए बहुत ही सुहावने लगते हैं। लक्ष्मण देखु मोर गण नाचत बारिद पेक। अग्रही बीन रत हरस जस विष्णु भगत कहूँ देख। श्री राम जी कहते हैं कि हे लक्ष्मण देखो, मोरों के झुंड बादलों को देखकर नाच रहे हैं, जैसे बैराग में अनुरक्त गृहस्थ किसी विष्णु भक्त को देखकर हर्षित होते हैं। घन घमंड नभ गरजत घोरा अप्याही न डर पत मन मोरा। दामिनी दामक रहन घन माही खल के प्रीति यथा थिर नाही। आकाश में बादल उमड़ घुमड़ कर घोर गर्जना कर रहे हैं। प्रिया सीता जी के बिना मेरा मन डर रहा है। बिजली की चमक बादलों में ठहरती नहीं, जैसे दुष्ट की प्रीति स्थिर नहीं रहती। बरसई जलद भूमि नियराए यथा नवई बुध विद्या पाए। अबुंदय घात साई गिरि कैसे
खल के बचन संत सहजैसे। बादल पृथ्वी के समीप आकर नीचे उतर कर बरस रहे हैं। जैसे विद्या पाकर विद्वान नम्र हो जाते हैं। बूंदों की चोट पर्वत कैसे सहते हैं, जैसे दुष्टों के वचन संत सहते हैं। क्षुद्र नदी बली चली तुराई, जस थोरे हूँ धन खलई तराई। भूमि परत भाडाबर पानी, जनु जीवही माया लपटानी। छोटी नदियां भरकर किनारों को तोड़ती हुई चली, जैसे थोड़े धन से भी दुष्ट इतरा जाते हैं, मर्यादा का त्याग कर देते हैं। पृथ्वी पर पड़ते ही पानी गंदला हो जाता है, जैसे शुद्ध जीव के माया लिपट गई हो। सिमटी सिमटी जल भरई तलावा, जिमि सदगुण सज्जन पहियावा। सरिता जल जल निधि महु जाई, होई अचल जिमि जीव हरि पाई। जल एकत्र होकर तालाब में भर रहा है, जैसे सद्गुण एक एक कर सज्जन के पास चले आते हैं। नदी का जल समुद्र में जाकर वैसे ही स्थिर हो जाता है, जैसे जीव हरि को पाकर अचल आवागमन से मुक्त हो जाता है। हरित भूमि तृण सकुल, हरित भूमि तृण संकुल, समुझि परहि नहीं पंथ। जिमि पखंड बादते गुप्त होई सद ग्रंथ। पृथ्वी घास से परिपूर्ण होकर हरी भरी हो गई है, जिससे रास्ते समझ नहीं पड़ते। जैसे पाखंड मत के प्रचार से सदग्रंथ लुप्त हो जाते हैं। हरे रामा रामा राम सीता, राम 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 हरे रामा रामा राम। हरे रामा रामा राम सीता, राम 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 हरे रामा रामा राम।